बातें करो अल्लाह से, दिल की बातें करो। बीमार हूं अल्लाह, इलाज नहीं हो रहा, अल्लाह पैसे भी नहीं है इलाज के, ऐ मालिक मदीने जाना है उसके लिए भी पैसे नहीं है, लोग जा रहे हैं मैं अकेला रह जाता हूं, अल्लाह तू तो करीम है, मुझे भी मक्के मदीने दिखा दे। आपके दिल में जो परेशानी है, अल्लाह कर्जे में हूं, नहीं उतर रहा कर्जा, अल्लाह रोजगार नहीं मिल रहा है, अल्लाह कारोबार कर रहा हूं नुकसान हो रहा है, लोग सताते हैं मुझे मालिक, मेरी बच्ची बीमार है, अल्लाह बच्ची का रिश्ता नहीं हो रहा है, मेरी बच्ची ससुराल में खुश नहीं है, क्यों बताते हो दुनिया को? उस गरीब के घर में क्यों नहीं आकर बैठ जाते जो खुद फरमाता